ऑपरेशन सिंदूर, डिफेंस सेक्टर को बजट का बूस्टर। सेना ने देश का सिर ऊंचा किया, सरकार ने खोल दिया खजाना। हैवी रेन अलर्ट, 15 से 23 मई तक भारी से बहुत भारी बारिश, आईएमडी का इन राज्यों के लिए हाई अलर्ट। पहले बाइडेन ट्रंप ने जताई चिंता, अब राजनाथ सिंह ने उठाई मांग। पाकिस्तान से न्यूक्लियर हथियारों का कंट्रोल छीनने का वक्त आ गया। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक करें, नई खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिए।